एक्सेल डी सिरप का उपयोग सूखी खांसी के उपचार में किया जाता है। यह मस्तिष्क में खांसी केंद्र की गतिविधि को कम करके राहत प्रदान करता है। ये नाक और श्वास नली में बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। सूखी खांसी एक ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या म्यूकस नहीं बनता है। ये गले में गुदगुदी की अनुभूति या खुजली पैदा कर सकता है और सर्दी, फ्लू, एलर्जी या गले में जलन के कारण हो सकता है। एक्सेल डी सिर्फ गंभीर सूखी खांसी को दबाता है और आपको गले में खराश से राहत देता है। इसके अलावा यह एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से पानी आना, छींक आना और नाक बहना भी कम करता है।